हमें हिचकियाँ क्यों आती हैं? हिचकियाँ तब आती हैं जब आपकी डायफ्राम अचानक से सिकुड़ जाती है। यह आपके फेफड़ों के नीचे की एक मांसपेशी है जो सांस लेने में मदद करती है। जब यह झटके से सिकुड़ती है तो हवा तेजी से फेफड़ों में जाती है और हिचकी आती है। बहुत तेज खाना खाने, कोल्ड ड्रिंक पीने या जोर से हंसने से हिचकी आ सकती है। यह आमतौर पर दिमाग और डायफ्राम के बीच की नर्वस सिग्नल को गड़बड़ाने से होती है। ज़्यादातर हिचकी कुछ ही मिनट चलती हैं और खुद ही बंद हो जाती हैं। अगर हिचकी 48 घंटे से ज़्यादा चले तो डॉक्टर को दिखाना ज़रूरी है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। काइंडली लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब फॉर मोर सच इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़।